तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। ये है मेरा नया joystick कंट्रोलर। काफ़ी अच्छा है और इसका पैकिंग थोड़ा अच्छा नहीं दिया। ये मैंने ऑनलाइन मंगाया था और ये मेरे को मिल पड़ा है 480 का। डबल शॉक कंट्रोलर है ये। और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका रेट। कैमरा क्लियर ही नहीं हो रहा है, ये देखिए। और ये USB गेमपैड है। आप इसको एंड्रॉयड, iOS, विंडोज़ किसी में भी चला सकते हैं अपने OTG की मदद से। और PC लैपटॉप में तो चलेगा ही। तो फिर चलिए इसको थोड़ा अनबॉक्स करते हैं। वन सेकेंड। हाँ, ये बहुत टाइट है। फाइनली ये खुल चुका है। अबे पता नहीं। तो फाइनली ये खुल चुका है। वाह, तो ये है हमारा वो कंट्रोलर। आप देख सकते हैं इसमें टोटल आपको 20 बटन्स मिलते हैं और आप इससे सारे गेम, लगभग आप इससे सारे गेम खेल सकते हैं। तो फिर और इसका मेरे को वायर इसको बहुत लंबा दिया है। इसका वायर इसको बहुत लंबा किया है क्योंकि आप बहुत दूर से बैठ के भी आप इसका मज़ा ले सकते हैं गेम का। और फिर और इसमें और ये ज़्यादा कंट्रोलर इसलिए फेमस है क्योंकि इसमें डबल शॉक कंट्रोलर है। इसमें इसके यहाँ इधर में 2 मोटर्स भी लगे हैं क्योंकि जो वो वाइब्रेट भी होती हैं। और जैसे कि आप NFS ये सब में घास ये सब या फिर टूटती उठती है गाड़ी तो फिर वो वाइब्रेट भी होती है। और ये बहुत स्मूथ है इसका। और इसमें मोड है, स्टार्ट है, सेलेक्ट है, क्लियर है, ऑटो है, ट्यूबर है। ये सब आपको अलग अलग गेम में मदद करेगा सेटिंग मिलाने के लिए। और इसमें राइट 1-2 L1-2 है और काफ़ी अच्छा कंट्रोल मिल जाता है इस प्राइस में। और दोस्तों आप इससे NFS, GTA का तो कोई भी आप वर्जन ले लें, सारे GTA आप खेल सकते हैं इससे, और NFS का भी। और दोस्तों आप इससे कुछ भी खेल सकते हैं। और काफ़ी अच्छा मिल जाता है इस प्राइस में। और इसका नाम है OD Max बेड बिलीव टू। OD Max का है ये। और गाइस मेरे को लगता है कि ये क्वांटम से अच्छा ही रहता है क्योंकि मैंने इसको प्ले किया था, काफ़ी अच्छा रहा है ये। और इसका पैकेजिंग मिल जाता है इसके साथ। यहाँ आप देख सकते हैं डबल शॉक कंट्रोल लिखा है एंड सपोर्ट इन विंडोज 7 वेस्ट। पर ऐसा बात नहीं है, विंडोज़ 10 में भी सपोर्ट खा लेता है और विंडोज 7 अल्टीमेट में भी। आप जितना भी विंडोज़ यूज़ करें वो सब में सपोर्ट कर ही लेता है। और फिर यहाँ ऐसे ही कुछ लिखा है। और दोस्तों ये मेड इन चाइना है।
तो आगे बढ़ते हैं हम अपने कंट्रोलर की तरफ। ये दोस्त थोड़ा हैवी भी लगता है, अच्छा प्लास्टिक यूज़ किया गया है इसमें। और फिर इसका वायरिंग भी बहुत लंबा है। और दोस्तों थोड़ा इसको अगर आप इससे प्ले करेंगे गेम्स तो आई एम श्योर दैट कि आप लोग पहले जितना भी मज़ा कर रहे थे अपने गेम्स में उससे ज़्यादा मज़ा कर पाएंगे। तो फिर दोस्तों आप इसको ऐसे रख भी सकते हैं। और इसका वायरिंग दोस्तों बहुत लंबा देते हैं। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो और मेरा कंट्रोलर। अब अगर आप चाहें तो आप इसे अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, कोई भी ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर में इजीली मिल जाता है और आप वहां से इसको बाय भी कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों मैं चलता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कर देना और लाइक करना मत भूलना दोस्तों। चलो।